तुमने कभी ट्रांसफॉर्मर के पास वाली आवाज सुनी है? आज मैं बताता हूं ये क्यों होती है। ट्रांसफॉर्मर के अंदर एक मेटल कोर होता है। जब करंट फ्लो होता है, ये कोर बहुत तेजी से हल्का सा वाइब्रेट करता है। मैग्नेट की पावर से मेटल थोड़ा फूलता और सिकुड़ता है। इस प्रोसेस को मैग्नेटोस्ट्रिक्शन बोलते हैं। ये बार बार होने से हमिंग साउंड आती है। नॉर्मल ट्रांसफॉर्मर से स्मूथ आती है। ओवरलोड हो तो आवाज तेज हो जाती है, और अगर पार्ट्स लूज हो तो बजिंग या वाइब्रेशन वाली आवाज आती है। सिंपल सी वाइब्रेशन से ट्रांसफॉर्मर बोलता है। अगर ऐसे और इजी साइंस फैक्ट्स चाहिए, लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करो।